हेलो गाइस, आप लोग गीजर परचेस करना चाहते हैं और आप लोग कंफ्यूज हैं कि हम लोग फैमिली में 2 लोग रहते हैं, 3 लोग रहते हैं या फिर 5 लोग रहते हैं, तो कितने लोगों के लिए कितने लीटर का गीजर परचेस करें। तो इस वीडियो में आप लोग को ये कन्फ्यूजन दूर होने वाला है, तो वीडियो पूरा देखें। मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग 2 लोग घर में रहते हैं तो आप लोगों के लिए सुटेबल जो गीजर रहेगा वो 10 लीटर का रहेगा। और यदि आप लोग 3 लोग रहते हैं तो आपको 15 लीटर का गीजर परचेस करना चाहिए। और अगर आप लोग 3 4 5 लोग रहते हैं तो आप 20 से 25 लीटर का गीजर भी परचेस कर सकते हैं। और फुल फैमिली के लिए 25 लीटर का गीजर सूटेबल रहेगा। तो अगर मेरी वीडियो अच्छा लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और